आज से करीब 44 साल पहले अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने वोयेगर 1 स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया था। आज यह धरती से सबसे दूर जाने वाला पहला मानव निर्मित ऑब्जेक्ट है जो सौरमंडल के बाहर सफर पर है। इसने हाल ही में एक नया डेटा भेजा है। इस डेटा के आधार पर एक हम की आवाज़ को डिटेक्ट किया जा सकता है जो धरती से 14 अरब मील दूर सितारों के बीच पाए जाने वाली गैस से निकली है। वोयेगर 1 में लगे उपकरण ने प्लाज्मा की आवाज़ रिकॉर्ड की है। प्लाज्मा मैटर का चौथा स्टेट होता है जिससे 99.9% ब्रह्मांड बना है। धरती पर इसका जो सिग्नल आया है वह काफ़ी कम फ्रीक्वेंसी बैंडविड्थ का है। कॉर्नेल यूनिवर्सिटी के एस्ट्रोनॉमर्स ने इस आवाज़ का एनालिसिस किया था। उनका कहना है कि जिस सिग्नल से यह डेटा मिला है वह बहुत कमज़ोर था और बिना कुछ बदलाव के उसे सुनना मुश्किल था। एस्ट्रोनॉमर्स को उम्मीद है कि लगातार आ रही इस आवाज़ से यह समझा जा सकेगा कि सूरज से निकलने वाली हवाओं से अंतरिक्ष का मीडियम कैसे इंटरेक्ट करता है। ये प्लाज्मा उत्सर्जन बेहद कमज़ोर है जो करीब 10 एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स या 929 मील तक फैला है। खास बात यह है कि ये प्लाज्मा उत्सर्जन आमतौर पर सौर ऊर्जाओं के कारण पैदा हुए नहीं लगते हैं। कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में एस्ट्रोनॉमी की डॉक्टरल स्टूडेंट एस्टेल कोच-ओकर ने इस डेटा के आधार पर यह खोज की है। उन्होंने बताया है कि यह काफ़ी हल्का और एक सी लय में था क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी बैंडविड्थ काफ़ी कम थी। उन्होंने आगे बताया है कि दो सितारों के बीच यानी इंटरस्टेलर स्पेस में पाए जाने वाली गैस की इस आवाज़ को डिटेक्ट किया जा रहा है। वोयेगर 1 अगस्त 2012 में इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल हुआ था। कोई और मानव निर्मित स्पेसक्राफ्ट इतनी दूर नहीं गया है। वोयेगर 1 पर एक गोल्डन रिकॉर्ड भी भेजा गया है जिसे लीजेंडरी एस्ट्रोनॉमर कार्ल सेगन ने तैयार किया है। इसमें एलियनों के लिए संदेश छिपे हैं, 55 भाषाओं में ग्रीटिंग्स हैं, धरती के लोगों और जगहों की तस्वीरें हैं और बीटहोवन से लेकर चक बेरी तक का संगीत भी है। इसमें हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत भी शामिल है। 20वीं सदी की ख्याल गायिका सुरश्री केसरबाई किरकार की कृति जात कहाँ हो इस गोल्डन रिकॉर्ड पर मौजूद है। वोयेगर 1 के 2025 तक ऑपरेशनल रहने की उम्मीद है। इसके बाद ऊर्जा खत्म होने के साथ ही यह धरती पर सिग्नल भेजना बंद कर देगा और हमेशा के लिए इतिहास में दर्ज हो जाएगा। ऐसे ही वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।